हेलो दोस्तों, अभी हम आए हैं मधुबनी मेडिकल कॉलेज और यहाँ पे एक वॉशिंग मशीन में दिक्कत ये हो रहा है जो इसमें पावर नहीं आ रहा है। इसमें पावर नहीं आ रहा है, तो आइए इसमें डायग्नोस करके पता करते हैं इसमें क्या दिक्कत है। हाँ, तो अभी पूरा मशीन को खोल दिए हैं और जब डायग्नोस किए हैं मशीन को तो पता चला इसका हीटर जला हुआ है। ये आप देख सकते हैं, इसका हीटर यहाँ से ब्लास्ट किया हुआ, यहाँ से ब्लास्ट कर गया है। इसी वजह से इसका मेन पीसीबी भी उड़ गया है। तो अभी हम इसका मेन पीसीबी और हीटर पेंटिंग कर देते हैं और जब आएगा तो उस समय बताएंगे जो हीटर और मेन पीसीबी बदलने से मशीन सही हुआ कि नहीं।